क्या आप जानते हैं अमेज़न रेन फॉरेस्ट में कभी एक ऐसा विशाल पक्षी रहता था जो इंसानों का भी शिकार कर सकता था। इसका नाम था टेरर बर्ड। यह पक्षी उड़ नहीं सकता था, लेकिन इसकी स्पीड 60 किलोमीटर पर आवर से भी ज्यादा होती थी और इसकी ऊंचाई 3 मीटर तक हो सकती थी। इसके पास एक बड़ा और खतरनाक चोंच था, जिससे यह अपने शिकार को सीधे मार गिराता था। वैज्ञानिक मानते हैं कि यह पक्षी साउथ अमेरिका के जंगलों का टॉप प्रेडेटर हुआ करता था, लेकिन समय के साथ एनवायरनमेंट बदल गया और दूसरे जानवरों के आने से यह भयानक बर्ड लगभग 20 लाख साल पहले एक्सटिंक्ट हो गया। आपको क्या लगता है कि ये प्रेडेटर अमेज़न के घने जंगल में कहीं एग्जिस्ट करता होगा? कमेंट में जरूर बताना।